यू देखो, यू इसको बोलते हैं बेहतरीन यू गाइस। भाई साहब, ओ भाई साहब, क्या व्यू दिख रहा है ना भाई साहब, क्लियर। ये है कासर साइड डैम, देख सकते हो गाइस कितना मस्त दिख रहा है, एक नंबर ना, ब्यूटी ऑफ द व्यू गाइस। तो ओ भाई साहब चेकआउट द व्यू गाइस, अभी कैसा दिख रहा है भाई साहब, एक नंबर बोलते इसको, एक नंबर व्यू चेकआउट कर सकते हो भाई साहब, एक नंबर। गाइज वेलकम बैक टू द यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे वीडियो में। तो गाइज अभी मैं जा रहा हूँ मस्तों से एक राइड पे, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहो गाइज। तो रोड चेकआउट कर सकते हो कितना मस्त है ना, तो एंड तक बने रहो गाइज, बहुत मज़ा आएगा भाई साहब। बहुत भगा रहे कारवार है ना तो बहुत मतलब रोड मस्त बनाए। पहले बार जब मैं आया था ना गाइज इस साइड, तो रोड सही नहीं थे, अभी एक नंबर रोड बने हैं ना, चेकआउट कर सकते हो आप लोग। तो गाइज ये महारंजी वाला रोड है गाइज। तो अभी मैं हिंजोड़ी चौक में था, मतलब उधर से फिर महारंजी आया अभी इधर। तो एंड तक बने रहो गाइज। सो गाइज चलो अभी निकल चुका हूँ मैं महारंजी से। इस साइड धूल बहुत उड़ रहे गाइस, पर थोड़े दूर जाने के बाद गाइस बहुत मस्त रोड मिलेगा। अभी महारंजी सिटी में बाहर उतने निकले नहीं गाइस, तो एंड तक बने रहो गाइस। सो गाइस अभी रोड चेकआउट कीजिए कैसे ना, बहुत मस्त है। इस साइड घोड़ा क्या कर रहा है गाइस, तो ये तो आगे देख सकते हो गाइस। तो गाइस अभी मैं जा रहा हूँ कासर साइड डैम गाइज, जो इधर से ना 5 किलोमीटर है, ज़्यादा दूर नहीं है गाइज। तो चलते चलो। सो गाइज ये देख सकते हो हम लोग जा रहे थे मस्त, ये गन्ने के गाड़ी भर के जा रही है गाइज। उधर शुगर फैक्ट्री है, मैं पहले वीडियो में दिखाया था गाइज, देखो आप लोग जाके। तो उधर ही जाते हैं गाइज, देखो कितने मस्त बैल है ना, तो ऐसे भर भर के जाते हैं गाइज। तो थोड़ा ट्रैफिक लगता ही है गाइस, देखो गाइस कितने मस्त गाड़ी है ना, कितनी मस्त बैल है ना, इनके साथ जा रहे हैं हम लोग भी तो चलो गाइस चलते हैं, अब निकल चुके हैं हम लोग मस्त वाले। तो आगे पहाड़ दिख रहे हैं क्या गाइस आप लोग को, थोड़ा थोड़ा तो नोटिस हो रहा होगा ना। तो अभी निकल चुके हैं हम लोग इधर से बाहर मस्त वाला। तो एंड तक बने रहो गाइस, रोड अभी एक नंबर मिल चुका है मुझको। ओके गाइस सो गाइस जो आगे ट्रक चल रहा है ना भाई साहब, बहुत ज़्यादा ही मिट्टी उड़ा रहा है ऊपर से, देख सकते हो। ओ भाई साहब बहुत ज़्यादा ही उड़ा रहा है, खतरनाक सीन। तो ये देखो लेक गाइस। तो आगे हम लोग पहुँचने वाले गाइस, पर बहुत ज़्यादा धूल उड़ा रहा है गाइस, खतरनाक सीन। गाइस अभी चेकआउट कर सकते हो। तो गाइस अभी मैं कौन से, तो ऐसा छोटा सा गाँव है गाइस, उससे जा रहा हूँ मैं वो लोकेशन पे। तो चेकआउट कर सकते हो गाइस कैसा दिख रहा है, एक नंबर ना। तो चलते चलो गाइस, अभी तो शुरुआत हुई है गाइस, अभी तो हम लोग वो लोकेशन पे पहुंचे भी नहीं है गाइस। चलो गाइस अभी मस्त रोड पे लग चुके हैं हम लोग, है ना। तो गाइस अभी चेकआउट कीजिए व्यू कैसा, इस साइड और आगे पहाड़ है, एक नंबर लोकेशन है गाइस। तो अभी हम लोग वो लोकेशन में पहुंचने वाले, थोड़े बाकी है, तो 300 मीटर बाकी है गाइस। ओ भाई मेरे, वाह गाइस क्या व्यू दिख रहा है ना, बेहतरीन बोलते इसको, बेहतरीन। चेकआउट द व्यू गाइस। ओ भाई साहब इस साइड कार चेकआउट कीजिए। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब क्या व्यू दिख रहा है ना भाई साहब, क्लियर, बहुत मस्त दिख रहा है गाइस व्यू। ऊपर रास्ता वही है क्या गाइस, समझ में नहीं आ रहा मुझको।
ओ भाई साहब यू, कैसा मस्त व्यू दिख रहा है गाइस, एक नंबर बोलते इसको, है ना। तो चलो गाइस चलते हैं हम लोग। ये देखो गाइस लकड़ियाँ जा रही है। तो हम लोग जा रहे गए थे एक मस्त वाले लोकेशन पे। ओ भाई साहब इस साइड देखो गाय खाना खा रही है। तो इधर एक लेक लगेगी लगता है। देखो गाइस, ओ भाई साहब रो रहे क्या है ये, कितना मस्त व्यू है गाइस। साइड से जा रहा होगा इस साइड मस्त हुए। तो आपको अभी मैं डैम दिखाता होगा, जब डैम आने वाला है तो एंड तक भाई मेरे खतरनाक सीन गाइस, कितना मस्त दिख रहा है, यू चेकआउट कर सकते हो ना। तो गाइस ये है कासर साइड डैम, देख सकते हो गाइस कितना मस्त दिख रहा है, एक नंबर ना, ब्यूटी ऑफ द यू गाइस। तो इधर से डोर बंद है, इस साइड नहीं जा सकते हम लोग। तो जाते आगे देखते गाइस किधर मस्त व्यू है, उधर रुकता हूँ मैं, मस्त वाले फ़ोटो खींचेंगे और आपको यू दिखाएंगे गाइस। ओ भाई साहब चेकआउट यू गाइस, अभी कैसा दिख रहा है भाई साहब, एक नंबर बोलते इसको, एक नंबर यू चेकआउट कर सकते हो भाई साहब, एक नंबर। तो इधर बोट का भी है गाइस, देखो मतलब इधर से बोटिंग भी कर सकते हो आप लोग, बहुत मस्त वाली गाइस। पर मुझको ना गाड़ी इसी पास में लेके जानी है, मस्त वाली गाइस। तो देखते हैं गाइस किधर से रोड है। तो रोड देखो गाइस, यू देखो यू, इसको बोलते हैं बेहतरीन यू गाइस। तो गाड़ी नीचे ले गए हैं 2-3 जन, तो हम भी चाहते हैं ऐसा कि गाड़ी नीचे लेके जाए गाइस। तो देखते हैं क्या होता है। तो लोकेशन दिख रही है, अभी चेकआउट कर सकते हो गाइस। मतलब लोग बहुत आते हैं इधर घूमने को वैसे तो आपको दिखा दो पानी गाइस, ये देखो इधर पूरा ऐसा शेव वाला टाइप हो चुका है गाइस। तो ऐसी मस्त सी लोकेशन पे आ चुका हूँ मैं अभी, है ना। तो ऐसे मस्त मस्त से वीडियो आते रहेंगे, तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखो गाइस। तो अभी मैं हूँ कासर साइड डैम पे गाइस, और मेरे पीछे वाला यू चेकआउट कीजिए आप लोग, कितने मस्त दिख रहा है ना गाइस, बेहतरीन बोलते इसको, बेहतरीन यू है ना। तो ऐसे मस्त मस्त लोकेशन पे आते, और ये गाइस हेलमेट हमारा इस साइड है, चेकआउट कर सकते हो आप लोग। अरे यू भाई साहब क्या ही बोले, एक नंबर बोलते इसको, है ना। और ऐसे छोटे छोटे उसमें वो डग रहते हैं ना, उस टाइप से वो भी है, पर कैमरे में दिख रहे नहीं, बहुत मस्त वाले गाइस।
साइड गाइस चेकआउट कीजिए, पहाड़ दिख रहा है मस्त वाला। तो अभी इधर से निकल रहा हूँ मैं। तो बेहतरीन लोकेशन किस लिए गाइस कमेंट में ज़रूर से बताना। तो ऐसे मस्त मस्त वीडियो आते रहेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सपोर्ट और सब्सक्राइब करके रखो गाइस, बहुत ही मस्त। तो चलो गाइस अभी इधर से निकल रहा हूँ मैं। तो बहुत मस्त व्यू है गाइस, ये चेकआउट कर सकते हो। तो उस साइड खड़े हमारी बाइक गाइस, ऊपर चेकआउट कर सकते हो। तो उधर ही जा रहा हूँ अभी मस्त वाला। और हेलमेट कैमरा निकाल के नहीं गाइस, हेलमेट पे कैमरा लगा के इधर से निकल जाएंगे। देखो गाइस कैसा रोड है, बेहतरीन बोलते। इधर काम चालू है अभी मस्त वाला है ना। तो व्यू कितना मस्त दिख रहा है गाइस, तगड़ा सा एक नंबर दिख रहा है व्यू है ना। चेकआउट कर सकते हो इस साइड वाला भी लोकेशन, बेहतरीन बोलते इसको। सो गाइस ये खड़े हमारी होंडा शाइन 125 सीसी बाइक। तो इतनी मस्त लोकेशन पे गाइस चेकआउट कर सकते हो। तो ऐसे मस्त मस्त से वीडियो आते रहेंगे। तो ये डॉगी किधर जा रहा है गाइस, देख सकते हो जा रहा है मस्त वाला है ना। सो ऐसी मस्त वाला लोकेशन पे था गाइस। और ये हमारी होंडा शाइन 125 सीसी बाइक। तो बहुत मज़ा आया होगा आपको। तो अभी इधर से निकलता हूँ मैं। तो इस साइड वाला लोकेशन चेकआउट कीजिए, कितना मस्त दिख रहा है ना, एक नंबर। और एक खड़ी हमारी बाइक गाइस इधर, और हेलमेट में ऊपर लगाया, कैसा दिख रहा है मस्त वाला एक नंबर। तो चलो निकलते हैं गाइस अभी इधर से। तो चलो गाइस अभी इधर से निकलते हैं मस्त वाला। तो कैसा ही हुआ गाइस कमेंट में ज़रूर से बताना। और मैं तो कहूँगा गाइस आप लोग इधर शाम के समय आ सकते हो, मस्त सनसेट देखने को मिलेगा। और ज़्यादा दूर भी नहीं है गाइस, ये बहुत पास से, मतलब 8 किलोमीटर है बस हिंजोड़ी से गाइस। ये लोकेशन मस्त वाली है ना, तो देख सकते हो बहुत मस्त है। तो चलो निकलते गाइस इधर से अभी। और इस साइड देखो बोटिंग का भी है गाइस, चेक कर सकते हो मस्त वाला है ना। गाइस अभी निकल चुका हूँ उधर से मस्त वाले। डॉन कैसे खड़ेगा इस डॉग उधर। तो यू चेकआउट कीजिए इस साइड कैसा है, पूरा जंगल जैसा है ना गाइस। तो रोड भी बहुत मस्त है गाइस। तो कासर साइड डैम तक है जो बहुत मस्त वाला भाई साहब। फिर से आगे गाइस गन्ने देख सकते हो, बैल गाड़ी में लेके जा रहे, बैलगाड़ी बोलते गए जिसको, उसमें। चलो निकल चुके हैं हम लोग। तो आगे मस्त वाला है ना गाइस। चलो अभी महारुंजी वाले रोड पे लग चुका हूँ। तो इधर से महारुंजी ज़्यादा नहीं, मतलब 5 किलोमीटर होंगे गाइस। तो रोड बहुत मस्त था, व्यू बहुत मस्त था गाइस। तो ऐसे मस्त मस्त से वीडियो आते रहेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रखो गाइस। चलो गाइस तो निकल चुका हूँ। इस साइड का व्यू कैसा दिख रहा है, पूरा अभी ऑफ रोड जैसा रोड लग चुका है गाइस। तो इस साइड का व्यू चेकआउट कीजिए कैसा दिख रहा है, एक नंबर ना गाइस। तो इधर भी मस्त वाला रोड बनने वाला गाइस, ये देख सकते हो। इधर भी पूरी जगह निकल दी है, मतलब क्लीन कर दी है। अब देखते हैं कब बनता है गाइस। चलो अभी घर पे जाने वाला हूँ मैं। तो अभी रोड चेकआउट कीजिए कैसा है। तो गाइस ये हिंजोड़ी साइड वाला रोड है। तो अभी प्रोफेसर से नीचे जा रहा हूँ मैं, चेकआउट कर सकते हो गाइस। व्यू एक नंबर दिख रहा है। तो कैसा लगा गाइस वीडियो कमेंट में ज़रूर से बताऊँ। तो ऐसे मस्त मस्त से वीडियो आते रहेंगे हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो यूट्यूब चैनल को गाइस सब्सक्राइब करके रखना। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। ओके गाइस।